माय न्यू यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है नजीबुल्ला और मैंने एक यूट्यूब चैनल बनाया है। तो ट्रैक्टर्स एंड पार्ट्स का मेरा काम है। जिस दोस्त को किसी पार्ट्स के बारे में मालूमात चाहिए हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मिल जाएगा, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो लोकेशन है जंक्शन योट रोड, अड्डा शेराबाद।